सो द मिथ इज हम बोलते हैं कि व्हेनेवर वी स्नीज आवर हार्ट स्किप्स अ बीट। एंड क्या ये सच में है? सो लेट्स नो द रियलिटी। अब हम बोलते हैं जैसे हमने स्नीज करते हैं तो वो क्या होता है, एक इनवॉलेंट्री प्रोसेस होता है, ठीक है, नेजल इरिटेशन की वजह से होता है। तो जब भी कोई स्नीज करता है, आपने देखा होगा आपका फ्रेंड वगैरह कोई भी स्नीज करता है तो हम क्या बोलते हैं, गॉड ब्लेस यू। ठीक है, अब ये हम क्यों बोलते हैं गॉड ब्लेस यू? तो ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग ऐसा माना जाता है कि जब भी हम स्नीज करते हैं तो हमारा जो सोल है वो कुछ टाइम के लिए फॉर अ सेकंड और टू हमारी बॉडी को लीव कर देता है और कोई भी इवल स्पिरिट हमारी बॉडी में आ सकती है। इसीलिए हम ब्लेसिंग के लिए हम बोलते हैं ब्लेस यू। जब भी हम स्नीज करते हैं हमारा हार्ट कभी भी बीट नहीं रोकता है, तो वो जो होता है हमें फील होता है एकदम से जैसे हार्ट बीट रुकी है, जैसे हमने स्नीज किया है। तो वो एक्चुअल में क्या होता है, अब वो एक्चुअल में जैसे हम इनहेल करते हैं एयर को, तो हमारी बॉडी का जो हमारा जो इंट्राथोरेसिक प्रेशर है, ठीक है, तो जो हमारा इंट्राथोरेसिक प्रेशर है, चेस्ट का प्रेशर, वो इंक्रीज हो जाता है। और जैसे हम स्नीज करते हैं तो फोर्सफुली एयर एक्सेल करते हैं, एंड देन वो प्रेशर जो है वो डिक्रीज होता है। प्रेशर जैसे ही डिक्रीज हुआ तो हमारी बॉडी क्या करेगी, उसकी वजह से हमारा जो ब्लड प्रेशर है उसमें चेंज आता है। तो ब्लड प्रेशर में चेंज आया तो हमारा जो हार्ट है उस ब्लड के फ्लो को कंपनसेट करने के लिए एडजस्ट करता है। और फिर हमें ऐसा लगता है कि हमारी जो हार्ट बीट है वो एक स्किप हुई है, बट ऐसा नहीं होता। तो हमारी जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है हार्ट की, वो नहीं स्टॉप होती। सो यू ऑलवेज रिमेन अलाइव थ्रू आउट योर स्नीज। थैंक यू सो मच।